subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button. People have to live in unity. We are still in transition. Civil society has been decimated. Of course, we rely on media. And I think the government has not done enough. The international community has failed to respond. No place in the world is perfect. Severe injustice, and they should be stopped. We should raise our voices. Condemn this brutal act. Civil society has been decimated. To all the panelists and all of you for staying with us for the second session. Our second session essentially would discuss Pakistan's, it's not very recent problem. It has been with us for a long time, but it has intensified beyond imagination over last couple of years. And it is the stifling of the civic space, so to speak, and to be precise, the curbs on the freedom of expression in Pakistan. And these curbs are multifaceted. Media is not the only only actor or only target of this kind of curbs. Political society, civil society, even artists, and different communities, as Tahira Jabin from Gilgit-Baltistan in the previous section was telling us about how expression of political dissent in Gilgit-Baltistan and simple expression of protest against the violation of rights has become an act of revolutionary act and is considered anti-state. And people have been in jail from Gilgit-Baltistan in jail for over a decade just for participating in a protest demonstration. So the curbs on the freedom of expression are multifaceted in Pakistan and are complicating the quality of democracy and actually the structure of democracy in Pakistan. How it is happening and what is the way forward is the topic of our discussion today. And we have a brilliant panel today. We have a young journalist, we have a woman journalist, we have a very vocal a journalist who represents civil society as well. And people who have been using social media to express their dissent. So first of all, I would like to invite Mr. Taha Siddiqui, who is running South Asia Press, a news portal. It's a brilliant startup media project for South Asian that covers South Asian politics and societies. Taha Siddiqui, may I also remind you, is the one who had to leave Pakistan after very unpleasant circumstances when he was when the security establishment tried to abduct him illegally, forcefully. You have heard the story of Taha Siddiqui, and we would revert to Taha for speaking on how the curbs on the freedom of expression are being carried out in Pakistan and what are his recommendations to deal with them. Taha. Thank you, Marvi, for that introduction, and thank you to Saath for having me today to speak about this. As you mentioned, I left Pakistan because I was attacked, and I was working as a journalist there, and I continue to work as a journalist even in exile from Paris. I'm managing a website on South Asia. And recently, actually, I got an email from Pakistan Telecom Authority saying that my website's content was actually was illegal and was against the local laws, and they asked me to remove it.
And they and so basically when I went through the list of the content that they asked me to remove, they asked me to remove everything from my website. So, I mean, that's the kind of censorship I'm facing. My other website, which I had launched earlier, it's also been banned. But I'd like to not just talk about what's happening with my own journalistic sort of experiences, but what's happening in Pakistan today. And one of the main things that I'd like to mention and to start with is about the TikTok ban that we're seeing. TikTok ban has come into effect just today, I believe, and we're hearing that this is basically a sort of a test case for going to go and censor other social media platforms. We saw last time hamari jo jab conference hui thi saath ki to us waqt Twitter ko ban kiya gaya tha, Zoom mein problems aayi thi Pakistan ke andar, and so internet social media is their next target, because basically mainstream media, jahan tak mainstream media ki baat hai, to mainstream media mostly right now in Pakistan is controlled Jio television network ke saath jo ho raha hai is waqt, unke jo Mir Shakil Rahman hai wo chief executive officer, wo kuch around about 3 to 4 months he's been in jail. He's not being presented in front of the courts. It's a very old case of land scam, which doesn't make sense, and he's just being kept in jail. Dusri taraf financial squeezing out aur continue ho rahi hai. Hum dekh rahe hain ki jo revenues hain wo dry up kiye ja rahe hain. For example, I've been talking to people on ground from Dawn, the largest English newspaper. Uska jo uski jo uski supply aur distribution ko bhi control kiya ja raha hai, aur uske sath sath usme jo uski jo advertising revenues hain unko bhi threaten kiya ja raha hai. Advertisers ko threaten kiya ja raha hai ki ads na diye jaye. उसके साथ साथ अभी एक और चीज जो हमने मेंशन करनी चाहिए वो ये कि जो रिसेंटली हमने केसेस देखे हैं, बिलाल फारूकी का केस कराची में, जिसको पहले उठा के ले गए और उसके बाद उसके ऊपर एफआईए का केस किया, साइबर क्राइम का केस किया है पीका के तहत, प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट के तहत. उसके साथ साथ फिर अफसार आलम के ऊपर सेडिशन का केस किया है. तो ये एक नई एक हम देख रहे हैं, एक नई वेव, न्यू वेव आई है. इवन दो 2017 में मेरे खिलाफ भी यही उस वक्त भी पीका का केस हुआ था, साइबर क्राइम का, काउंटरिज्म का, एंड वी वर उस वक्त ये नया नया जब ये लॉ आया था. लेकिन अभी दोबारा फिर हमने देखा कि 40 के करीब जर्नलिस्ट के नाम आए, आज़ाद सैयद, उमर चीमा और काफ़ी जो मुख्तलिफ लोकल मीडिया के जर्नलिस्ट, उनके नाम आए कि इनके खिलाफ भी एफआईए केस करेगा पीका के तहत. तो दिस इज ऑल वेरी अलार्मिंग, एंड इट सीम्स लाइक के जो फ्रीडम ऑफ स्पेस, जो प्रेस की जो स्पेस है वो बिल्कुल अब मतलब पाकिस्तान में. लेकिन उसके साथ साथ हम अटैक्स देखें तो अटैक्स में शायद कमी आई है, बावजूद इसके कि अभी पिछले एक साल के अंदर आई वाज रीडिंग अप, देयर हैव बीन मोर देन 90 अटैक्स इन पाकिस्तान अगेंस्ट जर्नलिस्ट एंड अराउंड 9 जर्नलिस्ट हैव बीन किल्ड. सो इन रिलेटिवली कंपैरेटिवली जो वायलेंस है अगेंस्ट जर्नलिस्ट वो खत्म होता हुआ नजर आ रहा है. लेकिन उसकी इंडिकेशन ये नहीं है कि जर्नलिज्म जो है वो इंडिपेंडेंट होता जा रहा है. उसकी वजह ये है कि जर्नलिस्ट तो नहीं मर रहे, लेकिन जर्नलिज्म को दे किलिंग जर्नलिज्म बेसिकली, एंड दैट्स व्हाट वी आर सीइंग एंड व्हिच इज वेरी वरिंग. अनदर थिंग दैट वी शुड एज साथ फोरम, एंड आई एम श्योर ऑल ऑफ अस विल एग्री विद दिस, अबाउट कि अहमद नूरानी के साथ जो अभी इस वक्त चल रही है, उसको जो थ्रेट्स हैं, वो ही इज इन द स्टेट्स फ्रॉम व्हाट आई अंडरस्टैंड, बट ही वांट्स टू गो बैक, बट ही हैज वेरी सीरियस थ्रेट्स एंड दैट नीड्स टू बी वेरी क्लोजली मॉनिटर्ड. के उसने क्योंकि वो स्टोरी की है आसिम बाजवा वाली, और उसमें अगेन देयर इज अ लॉट ऑफ सेंसरशिप. लोकल मीडिया को जो है उसके ऊपर रिपोर्टिंग बहुत लिमिटेड है, और अहमद नूरानी इज समवन दैट यू नो आई थिंक वी शुड सपोर्ट राइट नाउ एज पार्टिसिपेंट्स एंड मेंबर्स ऑफ साथ फोरम इन द रेजोल्यूशन दैट वी कम विद. एंड विद दैट आई'd लाइक टू एंड एंड कंक्लूड एंड थैंक साथ एंड मारवी अगेन फॉर हैविंग मी टुडे. Thank you very much, Taha, and thank you very much for actually finishing it on time. And thank you very much for highlighting these individual cases as well as the overall problem of the censorship in Pakistan that is going on.
My next speaker would be Ahmed Waqas Guraya. Most of you would be would know him. He was one of those bloggers in 2017 and probably 18 who were forcibly abducted, illegally detained and tortured in custody. And then they had to leave the country because there was a campaign orchestrated using the media and accusing them of blasphemy. Although that was not ever proven, but as you know, that blasphemy, anti-blasphemy vigilantism is you know, it's completely, it's celebrated in Pakistan. So you don't have any hopes, any expectations from the judiciary or any organ of the state or any group of the society who would support you or who would help you get justice. So they had to, all of them, they had to leave the country. Waqas is one of them. Waqas has been instrumental in busting the myths that the pro-military establishment and pro-ruling party media, social media accounts have been throwing the McCarthyism, so to speak. And he has played a really important role in that, but not without consequences. So we'll go to Waqas to discuss some of that. Waqas. Thank you, Marvi. Or, एक जो बहुत लाइक मैं जिस चीज़ से बात करना चाहूँगा मीडिया की तो बात करते हैं और इसमें जो न्यू मीडिया है वो मीडिया की ही एक्सटेंशन है अगर हम उसको देख कर चलें और सेंसरशिप का एक बहुत अच्छा है कि मीडिया हाउसेज को कह दिया जाता है जैसे तहा ने कुछ इंसिडेंट्स बताए लेकिन ब्लैंकेट बैन्स हैं वहाँ पाकिस्तान में अल्ताफ हुसैन को ब्लैंकेट बैन किया गया जैसे अभी नवाज शरीफ को किया गया हम में से बहुत सारे लोग हैं जिनके ऊपर मुकम्मल एम्बार्गो है कि उनका नाम मीडिया पर नहीं लिया जाएगा शख्सियात को पकड़ के जिनसे उनको नजर आता है कि ये वो बात कर रहे हैं जो हमें नहीं पसंद उनको अक्रॉस द बोर्ड बैन कर दिया जाता है सोशल मीडिया एक ऐसी जगह है जहां पे वो सेंसरशिप नहीं कर सकते लेकिन सोशल मीडिया सेंसरशिप के मैकेनिज्म को अभी शायद लोग उस तरह समझ भी नहीं रहे और हम अभी खुद समझने की फेज में हैं उसकी बड़ी अच्छी मिसाल आपने जो वो थोड़ी सी दी के इनके जो नेटवर्क्स हमने बस्ट किए हमने जब इनके नेटवर्क्स बस्ट किए तो दिसंबर जनवरी के महीने में हमें सोशल मीडिया पे ट्रेंड्स में और पॉपुलर डिस्कशंस में वो चीज़ें नजर आना शुरू हुई जो कि आम लोग डिस्कस कर रहे हैं ट्विटर पे जो कि लोगों के इश्यूज हैं तो जो हैशटैग वॉर्स इन्होंने शुरू की हुई हैं वो हैशटैग्स इसेंशियली जो है एक हेट कैंपेन और एक फेक नैरेटिव बिल्डिंग के साथ वो एक सेंसरशिप का टूल भी है क्योंकि अगर इमरान खान स्पीच कर रहा है कहीं या कोई ऐसा कोई भी ऐसा इंसिडेंट है तो उस पर इनके इतने सारे ट्रोल्स यकदम आएंगे 10-15 हैशटैग इनके आ जाएंगे जितनी भी ऑर्गेनिक डिस्कशन है जितना भी पब्लिक एक्सप्रेशन है वो सारा स्नप हो जाएगा वो किसी को नजर नहीं आएगा कि असल में पब्लिक का रिएक्शन क्या है सोशल मीडिया पे स्लो डाउन करने के अलावा रिपोर्टिंग करने के अलावा जो हैशटैग आर्मीज हैं वो सेंसरशिप को ऐसे एनफोर्स करती हैं अहमद दुरानी की स्टोरी पे हमने देखा कि अहमद दुरानी की स्टोरी आती है और उस स्टोरी को एक तरफ तो मीडिया को कंप्लीट साइलेंस कर दिया गया अब सोशल मीडिया पे उसको रोकने के लिए क्या किया गया इंडिया की और कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज आ गई डिफरेंट हैशटैग्स आ गए आसिम बाजवा सुरखरो फलां ऐसे तो ये सेंसरशिप की एक एक्सटेंशन जो ऑनलाइन स्पेस में है अगर उनसे कंपनीज कोऑपरेट नहीं कर रही तो उन्होंने एक डिफरेंट मैकेनिज्म बनाया हुआ है सोशल मीडिया का सेंसरशिप में यस देयर इज वेरी सीवियर सेंसरशिप ऑन सोशल मीडिया कि आप या मैं या कोई आप देखें जब गफूर के सारे और पीटीआई के ट्रोल नेटवर्क्स बंद हुए थे तो किसी भी हैशटैग पे 1500 ट्वीट्स के साथ वो टॉप पे होता था इन्होंने उसको इतना स्पैम किया हुआ है कि 30,000 ट्वीट्स के साथ हैशटैग चल रहे होते हैं ऑर्गेनिक सारा स्नप हो जाता है इसी तरह जो जर्नलिस्ट ट्रेडिशनल मीडिया में लिख रहे हैं या बोल रहे हैं उनके ऑनलाइन एक्सप्रेशंस पे पाबंदी लगाई जाती है जब जमाल खशोगी के कत्ल के बाद एमपीएस पाकिस्तान आया तो अहमद नूरानी उमर चीमा मतीउल्लाह जान मुर्तजा सोलंगी गुल बुखारी और हमने सॉलिडैरिटी के लिए जमाल खशोगी की डीपी लगाई तो उस वक्त आसिफ गफूर था और ना सिर्फ इन्होंने सिर्फ इतनी सी चीज़ हालांकि मीडिया को क्लियर इंस्ट्रक्शन है कि आपने नहीं बोलना इन्होंने मुख्तलिफ इदारों से रब्ता किया लोग जिस से ये उतरवा सकते थे इन्होंने डीपी से उतरवाई बाद में एफआईआर का नोटिस आया कि इन लोगों के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा एंड अहमद दुरानी लॉस्ट हिज जॉब अहमद दुरानी को उसकी नौकरी से सिर्फ इस बात पर निकलवा दिया गया कि तुमने कंप्लाई नहीं किया तुमने खशोगी की डीपी लगाई पनिश जो किया जाता है सहाफियों को लाइक
ताहा कह रहे थे कि अटैक्स कम, यस फिजिकल अटैक्स शायद कम हुए हैं, लेकिन अगर हम पैटर्न देखें हाई प्रोफाइल जर्नलिस्ट पे तो फिजिकल अटैक्स बढ़े हैं मेरी राय में। और जो इकोनॉमिक अटैक ये करते हैं, अहमद नूरानी 2 साल से बेरोजगार थे, मुतीउल्लाह जान है, मुतीउल्लाह सोलंगी है, हजारों वो सहाफ़ी हैं, अभी वो सुलहरी जर्नलिस्ट को जो है FIA कॉल कर रही है, नई लिस्टें बनाई जा रही हैं, मीडिया हाउसेस को नई पॉलिसीज दी जा रही हैं, तो सेंसरशिप और अटैक्स बढ़े हैं कि क्योंकि अपेरेंटली शायद आपको, आप वो ट्रेडिशनल सेंस में आप अगर उसको वायलेंस को देखें तो शायद आपको फर्क नजर आएगा, बट ओवरऑल अटैक्स ऑन मीडिया जो है वो बहुत हैज बीन मैनीफोल्ड। आप देखें उमर चीमा, आजाद सैयद, फखर रहमान, आजाद सैयद ने आज कोई कितने हफ्तों बाद ट्वीट किया, उमर चीमा के अकाउंट से ट्वीट ही नहीं आ रही, हमें नहीं पता कि उनके साथ क्या किया गया, उनको साइलेंस कर दिया गया, पूरा लाइक एक ग्रुप ऑफ जर्नलिस्ट जो क्रिटिकल ऑफ द स्टेट है उनको साइलेंस कर दिया गया, उनको उनकी जॉब की धमकी दी गई है, उनको उसका क्या किया गया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, और इसी सेंसरशिप की एक्सटेंशन जब आप मीडिया पे लेके जाए, जैसे हम ट्रोल्स की बात कर रहे थे, द सेम वे वी सी ट्रोल्स फिनोमेना ऑन द इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एज वेल। ये जो इन्होंने साबिर शाकिर और ये सारे जो छोड़े हुए हैं सारे, ये वो ट्रोल्स हैं जो एक ऐसा नॉइज क्रिएट करते हैं, ऐसी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी स्पिन करते हैं कि जो आम लोग हैं वो उसके पीछे भाग जाते हैं, असल खबर दब जाती है। तो नॉइज एज ए टूल ऑफ सेंसरशिप जो है, ये सेंसरशिप की डिस्कशन में एक हिस्सा भी होना चाहिए और इसके कुछ स्ट्रेटजीज भी होनी चाहिए कि हमने इसको कैसे काउंटर करना है, कि इस नॉइज को खत्म किया जा सके या लोग बियॉन्ड नॉइज देख सकें कि असल डिस्कशंस क्या हो रही है ट्विटर पे, फेसबुक पे, असल लोग क्या बात कर रहे हैं। मैंने सिर्फ गुराया के का एक रिस्पांस करना था, बिकॉज गुराया वाज सेइंग, अब मैं वो जो क्लेरिफाई ये करना था कि जो स्टैटिस्टिक्स हैं उसमें फिजिकल अटैक्स कम हुए हैं, लेकिन ऑफ कोर्स देयर सेइंग दैट दिस इज, यू शुड नॉट बी मिसलेड बाय दैट, बिकॉज अदर काइंड्स ऑफ अटैक्स हैव इंक्रीज्ड डेफिनेटली, सो वी शुड रिमेंबर दैट। Absolutely. This observation was made by CPJ in their last year's report, that even though the statistics show that the physical attacks have decreased, the number of physical attacks have decreased, but that should not mislead us into believing that media is under lesser pressure. Because there are other pressures, other forms of pressures that are being used more effectively rather than physical attacks. We will now go to Gul Bukhari, who is a long-time op-ed writer, a human rights defender, who has been part of women's rights movement and the democratic movement in Pakistan. She is the political commentator on, she has been political commentator on television as well. That actually caused her illegal abduction by the security agencies 2 years ago. And she is one of those lucky survivors of enforced disappearances. We will request Gul Bukhari to, and she's very, very vigorous expressionist on social media. And she keeps facing the consequences in terms of online attacks. So Gul, please discuss your personal experiences as well as general, general modus operandi of the military establishment or other non-state actors or the state actors that make this framework of extreme oppression of media and violation of citizens' freedom of expression and information. Gul Bukhari, go ahead. Thank you so much, Marvi. Time is way too short for the long order that you've given me. Ki main ye sari baatein karun, main ye sari baatein nahi kar paungi, right? लेकिन हल्का हल्का जिस जिस चीज को टच कर सकती हूँ कर देती हूँ। टॉपिक था मीडिया ऑपरेशन का, तो वो बात तो ये नहीं है, सवाल तो ये नहीं है कि है कि नहीं है, सवाल ये है कि कितना है। इतना ज्यादा है कि मैंने जिंदगी में कभी नहीं देखा, जिंदगी में नहीं कभी देखा। जिस जिस तरीके से इस वक्त मीडिया को जदोकोब किया जा रहा है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को अच्छा, उसके तरीके क्या है? उसके तरीके ये भी हैं कि आप व्हाट्सएप भी करते हैं,
न्यूज रूम्स को, आप इंडिविजुअल लोगों को फोन भी करते हैं, आप लोगों को उठाते भी हैं, आप पता नहीं क्या क्या करते हैं, आपने मीडिया का दिमाग खराब कर दिया। और इसका बाय मैं इसके ऊपर बाद में आऊंगी कि इसका ताल्लुक डायरेक्टली सिविल मिलिट्री के इम्बेलेंस के साथ है। कभी कोई सिविल हुकूमत इतना नहीं कर सकती जो ये मिलिट्री हुकूमत कर रही है। ये मिलिट्री हुकूमत है ना इस वक्त। देखो बात यह है कि दहाइयों से हमारे मुल्क में दो रेड लाइंस थी मीडिया के हवाले से, और वो दो क्या थी, एक बलूचिस्तान था और एक फौज थी। इन दो के ऊपर बात ना करो, कहीं भी कर लो, कुछ भी कर लो। तो लेकिन ये हुआ 3-4 साल पहले से शुरू कि उन्होंने अपनी रेड लाइंस आगे बढ़ानी शुरू कर दी। भाई बढ़ाते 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 अच्छा कहाँ से, फिर पीटीएम भी रेड लाइन बन गई, फिर इलेक्शन भी रेड लाइन बन गया, फिर धांधली भी रेड लाइन बन गई, फिर स्पीचेस भी रेड लाइन बन गई, फिर तो बिल्कुल ही आर्बिट्री हो गया ना कि इस बंदे को नहीं चलाना, उसको नहीं चलाना, ये नहीं करना। फिर लोगों को नौकरियों से निकाल दिया गया। देखें दिस इज व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट द मीडिया फ्रीडम्स। दे किक्ड पीपल आउट ऑफ मीडिया जॉब्स। ओके सो आई नेवर रेज्ड अ फस एंड आई डिडंट किक अप अ डस्ट। आई वाज द फर्स्ट वन टू बी किक्ड आउट। वक्त न्यूज से पहला बंदा मैं थी जो जब ये बाद में मशहूरी हुई कि फिर मतीला भी निकाला गया, फिर तलत भी निकाला गया, फिर अपने क्या नाम है नुसरत साहब निकाले गए, फिर मुर्तजा साहब निकाले गए, फिर वगैरह वगैरह। आई वाज द फर्स्ट वन टू गेट किक्ड आउट। फाइन आई गॉट किक्ड आउट। अब आप इनकी हालत जार देखें। भाई मुझे आपने मीडिया से निकाल दिया है, मैंने कोई पॉलिटिकल कमेंट्री नहीं करनी, मैं कर ही नहीं सकती, मेरे कॉलम भी बैन हो गए, मेरे सारा कुछ हो गया। अच्छा एक दिन एक दोस्त सहाफी का मुझे फोन आता है, वो कहता है कि ये वो मेरा क्योंकि पर्सनल दोस्त था, जी गुलजी गुलजी आपने अगली ये बड़ी ईद आ रही है उस पर आपने हमारे जियो के ईद प्रोग्राम पे आना है। तो मैंने खुद ही उसको मना कर दिया कि मुझे कुछ ना ईद का पता है, ना कपड़ों का पता है, ना चूड़ियों का पता है, ना बकरों का पता है, मुझे ना सेलिब्रिटीज का पता है, मैं नहीं आपके प्रोग्राम। अच्छा उसने मेरे पे इतना जोर दिया, बहरहाल वो मेरा दोस्त था, उसने इतना जोर दिया तो मैंने कहा अच्छा मैं आ जाती हूँ, चलो मैं अग्री कर गई। अगले शाम 4 बजे उसका मुझे वापस मैसेज आया कि आई एम सो सॉरी फॉर द मिसकम्युनिकेशन, the agriculture department has told us that your face cannot be on our screen. This is the extent of censorship in Pakistan. Okay, so now it's not a question about what you're saying. You have to understand this. It's not about what you're saying. Now it's about मुझे इसकी शक्ल से चिढ़ है, मेरी शक्ल से चिढ़ क्योंकि हो चुकी है। तो वो कहते हैं कि जी जियो की स्क्रीन पे आपने ईद प्रोग्राम में भी नहीं आना, जो मैं भी नहीं जानना चाहती, लेकिन बहरहाल मैं उनकी हालत जार आपको बता रही हूँ, ये इनकी हालत है। अच्छा वो दो रेड लाइंस की तो बात मैंने कर दी, वो बढ़ते बढ़ते बहुत सारी हो गई, उसमें पीटीएम भी आ गई, उसमें इलेक्शंस भी आ गए, उसमें ऑपोजिशन पार्टीज की बातें भी आ गई। अच्छा अब इन्होंने क्या हरकत शुरू की, इन्होंने हरकत ये शुरू की कि इन्होंने कॉलम गायब करने शुरू किए, इन्होंने एंकर गायब करने शुरू किए, इन्होंने नौकरियां गायब शुरू करनी, इन्होंने गेस्ट को शोज में से गायब करना शुरू कर दी। ये हालत जार हमने पाकिस्तान में कभी नहीं देखी। अब इन्होंने ये क्या किया कि इन्होंने हमें अगवा करना शुरू कर दिया, इन्होंने हमें थ्रेटन करना शुरू कर दिया, इन्होंने हमें हमारी अच्छा मुझे थ्रेटन कर लो कबूल, मेरी फैमिली को थ्रेटन कर दो, मेरी फैमिली को, इन्होंने मेरी फैमिली को थ्रेटन किया, इन्होंने मेरे बच्चों को थ्रेटन किया, इन्होंने मेरे खामिद को थ्रेटन किया। ये इतने घटिया लोग हैं, मैं आपको क्या क्या बताऊं,
कि ये अपना मकसद हासिल करने के लिए, और ये सारा सिविल मिलिट्री इम्बेलेंस की वजह है, ये जो हरकतें करें, ये कोई भाई कितनी भी गंदी नवाज शरीफ की हुकूमत हो, कितनी भी गंदी पीपल पार्टी की हुकूमत हो, वो ये हरकतें नहीं करते, नहीं कर सकते। जो हरकतें ये लोग आज घटिया किस्म की करें, जिस तरह से ये मेरे बेटों को और मेरे खाविंद को रोजाना थ्रेटन करते, रोजाना कि ये ट्वीट करेगी तो हम तुम्हें ये कर देंगे, ये बोलेगी तो हम ये कर देंगे, कोई हाल है इन लोगों का? इन्होंने इन्होंने किया हुआ क्या है? ये समझते क्या है? तो इस वक्त देखें, दूसरी बात, एक मेन बात ये है कि दीज पीपल एट दिस पॉइंट इन टाइम आर ऑल इन ऑल, ऑल इन ऑल। देखें सिविल हुकूमत जो इनका फसाद है ना, जो इनका फिग लीफ है, वो तो फटा हुआ कहीं वहां पड़ा हुआ है। ये इतनी बदमाशी से, ये इतने खुले तरीके से ये हरकतें कर रहे हैं, ये इस तरीके से हम लोगों को थ्रेट्स दे रहे हैं, रोज हमको डेथ थ्रेट भेज देते कि तुम्हारी बीवी बोलेगी तो हम ये कर देंगे। मुझे बताएं, ये कोई बात है? कोई बात है ये? I totally understand. अच्छा। I hate to interrupt you, but you need to really have a glass of water. Sip, have a sip of water. अच्छा, अब हमारी स्टोरीज जो हैं वो मीडिया में अपीयर नहीं होती। हम लोग लिखते, स्टोरी नहीं आएगी, स्टोरी नहीं आएगी, लेकिन उसका रिबटल आ जाएगा। ये अभी वकास ने बात की थी कि नूरानी की स्टोरी 3 दिन मुसलसल मीडिया में नहीं आई, चौथे दिन क्या आया? उसका रिबटल आ गया। ये हाल है आपकी सेंसरशिप का, रिबटल आ गया। अब रिबटल किस बात का है जब सारी दुनिया ये बात पूछ रही है कि ये नहीं है? देखिए, मेरे ख्याल में इस वक्त जो बहुत बुरा हाल है, बहुत ज्यादा बुरा हाल है मीडिया फ्रीडम के हवाले से, वो इस वजह से है कि जो सिविल मिलिट्री का इम्बैलेंस है उसकी वजह से है। ऑलराइट, मैं एक बड़ी अजीब सी, मतलब आप लोगों को अजीब लगेगी शायद बात, लेकिन देखें मैं ये नहीं समझती। हर दुनिया का बंदा कहता है, हम भी, मैं भी यही कहती थी, आई एडमिट इट, इनके पास बंदूकें हैं, हम निहत्ते हैं, इसलिए ये हम पे हावी हैं। लेकिन हर मुल्क में भी तो आर्मी के पास बंदूकें होती हैं और सिविलियन नहाते होते हैं, राइट? इसलिए तो नहीं सिविल मिलिट्री इम्बैलेंस होता। इम्बैलेंस हमारे मुल्क में पैसों की वजह से है, हमारा सारा बजट ये खा जाते हैं, हर चीज के ऊपर ये हावी है, पैसों की वजह से हावी हैं। आई थिंक वी नीड टू फॉलो द मनी, राइट? एंड आई थिंक जिस तरीके से अमेरिका में फॉलो वो हुआ है ना, डीफंड द पुलिस, हमें डीफंड द आर्मी करना होगा, इनको इनकी बिट में लेकर आना होगा। बात ये नहीं है कि इनके पास हथियार हैं। हथियार से क्या होता है? एक बंदूक उन्होंने नवाज शरीफ के सर पे रखी थी कि नहीं रखी थी, और उसको कहा था कि तुम इस्तीफा दे दो, उसने दिया था? नहीं दिया था ना? तो ये किस तरह से हमें कंट्रोल कर? देखें हथियार इज नॉट द प्रॉब्लम, मेरे सीने पे भी बंदूक डाल चुके हैं। I need to stop you here. You are making very important points, and I think these are further highlighted in our discussion that we are going ahead with. Thank you very much for bringing to the table a very important, concept that is, and your approach towards that concept of civil military relation. I won't call it balance, because balance is between two equal powers, and I believe in civilian supremacy. You are muted, so I can't hear you. But I would like to go ahead with the discussion, because there are, we have another speaker, and then we have a keynote address as well.
We have with us Tahir Gora Saab, who runs Tag TV from Canada. I like Tag TV because his wife is the equal partner in intellectually as well as in the operations of the channel. I would invite Tahir Gora Saab to kindly to discuss how he sees, how he looks at the current scenario about the freedom of expression and the curbs and the stifling of civic space in Pakistan. Thank you, Marvi, and thank you, Saath, and thank you, all friends. My brief commentary is based on a couple of recent observations. Recently, Haris Khaliq, Secretary General of the Human Rights Commission of Pakistan, said that PM Imran Khan's government is undermining the supremacy of parliament and democratic norms. In Pakistan, freedom of expression, although is the constitutional right of every citizen, however, this right is seldom exercised due to dictatorial mindset of Pakistan Army and its intelligence agencies. According to a New York Times recent story, quote, 2 years into Mr. Khan's term, censorship is on the rise, leaving the country's heavy-handed military and security forces unchecked as they intimidate the news media to a degree unseen since the country's era of army juntas. The security forces frequently pressure to fire or muzzle reporters and journalists, unquote. After Mathiul Ajan abduction, cases were registered and other dissident journalists. Recently, Prime Minister Imran Khan's mentioning Hussain Haqqani and South Forum in his interview, labeling our work as a propaganda, shows current regime's mindset. We, the dissident journalists settled in Europe and North America, feel threatened by Pakistani establishment. आखिर में मैं इस बात पे थोड़ा सा जोर देना चाहूँगा कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जिस तरह जिक्र किया इंटरव्यू में हुसैन हक्कानी साहब का नाम लेते हुए और हमारे ग्रुप का तस्करा करते हुए, वो एक बहुत बड़ा मेरे लिए कंसर्न है कि ये इस हद तक पहुंच गए हैं, चूंकि मैं इमरान खान को कोई डेमोक्रेटिक प्राइम मिनिस्टर नहीं समझता, ये मेरा ख्याल है पहला प्राइम मिनिस्टर है जो इतना डायरेक्ट पपेट है आर्मी का, तो कंसर्न मेरे लिए और साथ के साथियों के लिए ये होना चाहिए जिस पे हमें आगे जाके बात करनी चाहिए कि इस तरह हमें टारगेट बनाना, आपको मुझे सबको याद है जिस तरह पीटीआई के हुंडों ने हमारी कॉन्फ्रेंस में वाशिंगटन पे एक तरह से अटैक किया था, हमला किया था, और इमरान खान इंस्टिगेटर है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इस तरह की बातें करके। तो मैं सिर्फ इतनी ही जो है अपनी ब्रीफ कमेंट्री देना चाहता हूँ, चूंकि ये बहुत ही कंसर्निंग मुझे पॉइंट लगा और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आप सब साथियों का कि ये काम आप कर रहे हैं। थैंक यू। कौन बैठा हुआ है अमरीका के अंदर जो हिंदुस्तान लॉबी को अपना बड़ा डेमोक्रेट बन रहा है पाकिस्तान की फिक्र में? हुसैन हक्कानी, वो वहां बाहर बैठा हुआ है, वो पूरी हम पूरी कैंपेन चलाते हैं वहां बाहर बैठ के। यहां जो बेचारे नादान लिबरल्स बने हुए हैं वो भी अपनी जी हम फौज के अगेंस्ट हैं। मैं इनको कहता हूं खुदा के वास्ते आंखें खोलो अपनी। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू तार साहब फॉर फिनिशिंग इट विद इन योर टाइम लिमिट। दैट मेक्स थिंग्स इजियर फॉर मी। We have a couple of minutes, only a couple of minutes, so I can only take a couple of comments from you, because before I go to the keynote speaker, I have to, I can take a couple of comments from you, just two comments. You can raise your hands if anyone wants to say anything. I can't see any hands, I will go on. Okay, Bukhari Sahab, yeah, go ahead. You unmute yourself and go ahead. Yeah, बस मैं तो वैसे ही पहले तो सारे participant को दुआ सलाम, शाबाश, आफरीन। और दूसरे जो अभी जो गोरा साहब ने
एक बात की तरफ इशारा किया है, ये वाकई बहुत ही कंसर्निंग और इम्पोर्टेंट है इस हवाले से कि ये तो बिल्कुल स्टेट के लेवल पर ये प्राइम मिनिस्टर ने बाकायदा नाम लिया है हमारा, तो क्यों ना हम इनको एक लीगल नोटिस भेजे या किसी फोरम पे इसको सू करें। मैं ऐसे ही ख्याल आया जहन में कि बाकायदा अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करें और इसको लीगली एक नोटिस भेजे। क्या ये हम कर सकते हैं? इस पे डॉक्टर जुबैर भी बात कर सकता है और भी हमारे जो लीगल एक्सपर्ट्स है, कि हकानी साहब की तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि वो इस पे बात करे कि क्या हम क्या करें इसके खिलाफ, क्योंकि हम जिस दुनिया में रह रहे हैं इस तरह की लेबलिंग और इस तरह की बात नहीं कर सकते। कोई गलत बयानी को यहाँ पर बाकायदा अननोटिस नहीं जाना चाहिए। बस यही एक कमेंट थी मेरी, एक सजेशन है मेरी। इजाजत दें अगर मारवी तो मैं इसका जवाब दे दूं बहुत मुख्तसर सा। मुझे पता है कि साथियों को ऐसी बातों से बहुत दुख पहुंचता है। हम में से हर एक के खिलाफ कोई ना कोई मुहिम चलाई गई है। हमारी दोनों बहनें जो हैं गुलालई इस्माइल और सबा इस्माइल, उनके वालदैन तक को टारगेट किया जा रहा है। ट्विटर के ऊपर मारवी सरमद को गालियां भी दी गई हैं, धमकियां भी दी गई हैं, ब्लास्फेमी तक के इल्जाम लगाए गए हैं। गुलबुखारी के साथ लान तान गालम गलोच सोशल मीडिया में चलती रहती है। और मुझे तो अल्लाह का फजल है कि वो एक मुस्तकिल निशाना बनाते ही रहते हैं। हालांकि मैं हमेशा ये कहता हूँ कि अगर मुझ जैसे नाचीज से आप लोगों को खतरा है तो फिर आप जरा अपनी तवानाई और ताकत के ऊपर नजरसानी फरमाएं, क्योंकि अगर ये हम थोड़े से लोगों की वजह से, वो मैंने एक दफा एक कता भी कहा था कि मुल्क या फौज को है क्या खतरा, मुल्क या फौज को है क्या खतरा, कुछ सवालों से कुछ जवाबों से। और मर्द आहन को खौफ क्यों हो भला, मर्द आहन को खौफ क्यों हो भला, चार मिस्रों से दो किताबों से, लेकिन उनको ये खौफ है। मगर ये सियासी लड़ाई है। अफरासियाब खट्टक साहब हमसे ज्यादा सीनियर हैं, उन्होंने हमसे ज्यादा लंबी लड़ाई लड़ी है और वो अभी खिताब भी फरमाएंगे। वो भी मुझसे इत्तेफाक करेंगे कि ये कानूनी हम मुशगाफियों में पड़े हैं, को वकील करें, इधर से करें, कुछ ना कुछ शायद हो भी जाए, मगर ये कि वो असल लड़ाई नहीं है। असल लड़ाई जो है वो इस पूरे रवैये के खिलाफ स्टैंड लेना है, और वो हमने लिया हुआ है, और ये एक सियासी लड़ाई है, और इंशाल्लाह ताला सियासी लड़ाई के जरिए ही इसमें कामयाबी हासिल होगी इंशाल्लाह। थैंक यू। बहुत बिल्कुल आपने दुरुस्त निशानदेही फरमाई हकानी साहब, थैंक यू वेरी मच। सब्सक्राइब टैग टीवी यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द नोटिफिकेशन बटन।